पे देख सकते हैं सबसे पहले एक मैनुअल ये पर आया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं एक स्टेमर। तो और पीछे की तरफ देख सकते हैं यहाँ पर, इसमें यहाँ पर आपको देख सकते हैं मैनुअल कैसे सेट करना होगा और कैसे सारे बात यहाँ पर लिखा हुआ है। तो इसको साइड में रख देते हैं। और साथ में एक प्लास्टिक का ढक्कन दिया गया है और एक प्लास्टिक का ग्लास दिया हुआ है। और ये जो है 7 अंडे एक साथ कर पाओगे तैयार। ये जो है 7 अंडे का कैपेसिटी। और ये है हमारा एक कुकर मशीन, जिसके वजह से आपका जो है एक तैयार कर पाओगे। तो इसको चलाने के लिए आपको वोल्टेज होना चाहिए 220 से लेकर 240 तक। और इसका जो वाट है ये जो है 350 वाट का है और 1 से 7 तक अंडे एक साथ कर पाओगे। तो इसमें एक स्विच दिया गया है ऑन ऑफ, और साथ में उसी के अंदर एक इंडिकेटर है। तो कुछ इस तरीक़े से एक कुकर मशीन है और इसका अनबॉक्सिंग और रिव्यू आप लोगों को दे देते हैं और प्रैक्टिकल करके आपको पूरे प्रोसेस दिखा देते हैं। अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, अगर नहीं खरीदना चाहते फिर भी वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो मैं पूरा सेटअप आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगी। तो ये है हमारा एक कुकर मशीन। तो देख सकते हैं ये है हमारा जैक, और इसमें ये ढक्कने दिए गए हैं। ये जो है प्लास्टिक का है, इसमें 2 छेद दिए गए हैं यहाँ पर और यहाँ पर, और यहाँ पर एक पकड़ना होता है। तो यहाँ पर आपको ऐसे करके रख देना। तो यहाँ पर हम साइड पे रखते हैं। इसके बाद एक प्लास्टिक का ग्लास है जो कि यहाँ पर कैसे पानी देना होगा आपको यहाँ पर सारे प्रोसेस दिया हुआ है। अगर मीडियम देना होगा तो 50 ml। उसके बाद जो है यहाँ पर हार्ड दिया गया है 70 ml। उसके बाद जो है यहाँ पर स्टीम बैंक्स या फिर और कुछ लिखा है। तो यहाँ पर आपको ये ग्लास दिया गया है। तो यहाँ पर साइड पे रखते हैं। उसके बाद हमारा जो है हमारा मेन यहाँ पर एक कुकर मशीन। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक प्लास्टिक का ये है। तो यहाँ पर 7 अंडे एक साथ आप कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद हमारा मेन जो है यहाँ पर हमारा मेन कुकर मशीन का यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर नहीं उठेगा ये। तो यहाँ पर एक लगा हुआ है और ये जो है ये स्टील का है। इसमें पानी रखना होता है और पानी जो है बहुत ही गर्म हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्विच है ऑन ऑफ। तो यहाँ पर 0 का मतलब ऑफ, 1 का मतलब ऑन। तो देख सकते हैं ऑफ ऑन, ऑफ ऑन। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से स्विच लगा हुआ है। एक तरफ से एक इंडिकेटर भी है ये, या अगर आप ऑन करोगे तो ये ऑटोमेटिक जल जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास एक तार है। तो कुछ इस तरीके से हमारा जो है, तो बहुत छोटी से तार दिया हुआ है 1.5 हाथ की करीब, ठीक है। तो इसको हमें लगाना होता है अपनी बोट में और यहाँ पर आपको पानी देना होगा, ठीक है। तो सारे प्रोसेस में आप लोगों को प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले कुछ इस तरीके से आपको लेना होगा। तो यहाँ पर आपको पानी देना होगा। सबसे पहला काम आपका जो भी काम है पानी देना होगा। तो सारे प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद ही आपको ये जैक जो है यहाँ पर आपको लाइन पे लगाना होगा। नहीं तो कुछ लाइन का चीज़ें कुछ भी हो सकती है। अगर सारा प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट करने के बाद ही आपका ये लाइन पे कनेक्ट करना होगा, ठीक है। तो बहुत ही सावधान से करिएगा। ये लाइन है एसी करंट, अल्टरनेटिव करंट, तो बहुत कुछ हो सकती है। तो यहाँ पर हम थोड़ी पानी डाल देंगे यहाँ पर, ठीक है। तो पानी देने के लिए हमारा ये हमारा प्लास्टिक का ग्लास लगेगा और एक पानी का। तो यहाँ पर हम मीडियम देंगे 50 ml। तो यहाँ पर हम मीडियम देंगे। तो 50 ml यहाँ पर हम पानी यहाँ पर ले लेते हैं। तो 50 ml पानी लेने के बाद यहाँ पर हम पानी को डाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देने के बाद कुछ इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम साइड पे रखते हैं। उसके बाद ये प्लास्टिक का जो है कैपेसिटर, तो यहाँ पर आपको प्लास्टिक का जो है यहाँ पर आपको देना होगा, एक बिठा देना होगा बहुत ही आराम से। उसके बाद इसके ऊपर आपको देना होगा अंडा। तो हमारा 4 अंडे हैं हमारे इस तरफ। तो हम अंडे को यहाँ पर दे देते हैं, आपको दिखा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर 4 अंडे हम दे देते हैं सेंटर में, यहाँ पर दे देंगे। उसके बाद यहाँ पर दे देंगे। तो 4 अंडे देने के बाद हमारा फाइनली काम जो है यहाँ पर आपको ये ढक्कन जो है यहाँ पर प्लास्टिक का, तो यहाँ पर हम दे देंगे यहाँ पर, ठीक है। कुछ इस तरीके से यहाँ पर अच्छे से बिठा देंगे, ठीक
ठीक है। तो देने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं हमारा काम यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। उसके बाद ही हमें ये जो जैक है ये हम करंट पे या फिर हमारा बोट की तरफ हम लगा देंगे। तो लगाने के बाद यहाँ पर स्विच जो है यहाँ पर ऑफ होना चाहिए, यहाँ पर तो ऑफ कर देंगे। उसके बाद हमारा बोट पे ये लगा देंगे। तो बोट पे लगाने के बाद बोट का स्विच ऑन करेंगे सबसे पहले। तो ये हमें ऑन कर दिया और उसके बाद हमारा ये काम जो है यहाँ पर हमें स्विच ऑन करना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं इस स्विच को हम ऑन करना होगा। तो यहाँ पर मैं टैप कर देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा इंडिकेटर जल गए हैं। तो यहाँ पर हमारा सारे प्रोसेस ऑन हो चुका है। तो यहाँ पर 10 मिनट के बाद हमारा एक या फिर अंडे हमारा तैयार हो जाएगा। तो 10 मिनट यहाँ पर ऐसे ही रखना होगा। उसके बाद जो है सारे प्रोसेस 10 मिनट के बाद ही करना होगा। 10 मिनट के बाद आपका एग हो जाएगा। 10 मिनट कम से कम टाइम लेगा, ये 10 मिनट से ही पक्का हो जाएगा। तो हम 10 मिनट के बाद ही हम आप लोगों को दिखाएंगे हमारा अंडे तैयार हुआ कि है नहीं। तो सारे प्रोसेस 10 मिनट के बाद ही आपको दिखाएंगे। तो ऐसे करके हम 10 मिनट रख देते हैं। तो इस कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस मिलेगा। तो देख सकते हैं ये सारे का सादा हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ आवाज़ आ रही है, यहाँ से आप सुन सकते हैं कुछ आवाज़ हो रही है। यहाँ पर घबराने का कोई आवश्यकता नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा 10 मिनट हो चुका है और हमारा जो है तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपका जैक को निकालना होगा। उसके बाद यहाँ पर हाथ देना होगा, नहीं तो हाथ मत लगाना, तो कुछ भी हो सकती है क्योंकि ये ऐसी करंट पे चल रही है। सबसे पहले हमारा काम जो होगा हमको यहाँ पर हमारा जैक को निकाल लेना होगा, ठीक है। उसके बाद ही सारे प्रोसेस यहाँ पर हाथ लगाना है, नहीं तो हाथ मत लगाना, ठीक है। तो हम कर लेते हैं। तो निकलने के बाद थोड़ी सी यहाँ पर आपको रेस्ट देना होगा क्योंकि ये बहुत ही गर्मी हो गए हैं। तो आपको थोड़ी सी रेस्ट देना होगा। उसके बाद ही हाथ लगाना होगा। अगर हाथ लगा दोगे तो आपका हाथ में कुछ भी हो सकती है, तो इसमें बहुत ही सावधान रहिएगा। तो थोड़ी सी रेस्ट देना होगा इसको, ठीक है। तो बहुत ही गर्म हो चुका है ये। तो रेस्ट देने के बाद तो सबसे पहले आपको यहाँ पर थोड़ी सी और भी गर्म है यहाँ पर, तो थोड़ी सी यहाँ पर सबसे पहले आपको ये निकालना होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही गर्म आ रही है। तो उसके बाद ये जो है निकालना होगा। उसके बाद ये साइड पे रखते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कितना, ठीक है। तो यहाँ पर रख देते हैं। उसके बाद हमारा अंडे जो है हो गए हैं। बहुत ही गर्म है, इसको टच भी नहीं कर जाती है, तो थोड़ी सी रेस्ट देना होगा। तो ये हमारा अंडे जो है थोड़ी सी फट चुका है यहाँ पर, और हमारा पानी जो है यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं यहाँ पर पानी हमारा ख़त्म हो चुका है। तो यहाँ पर हमारा एक जो है अंडे जो है हो चुका है। यहाँ पर हम निकालेंगे, बहुत ही गर्म है इसलिए हम नहीं कर पाते हैं। तो थोड़े से ठंडे पानी में हम इसको रख देते हैं क्योंकि बहुत ही गर्म है। तो यहाँ पर रखने के बाद हम लोग को आपको तैयार करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पर हम जो है इसको छिलकेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कितना है आसान है। ओह माय गॉड। तो यहाँ पर देख सकते हैं कितना सॉलिड हो चुका है, देख सकते हैं। तो देख सकते हैं कितना सॉलिड निकाला है, कुछ भी खराबी नहीं हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं और बहुत ही स्लिम हो चुका है। तो इसको हम इस तरीके से आपको निकालना है। सबसे पहले आप ठंडी जल पे दोगे, तो ठंडे होने के बाद ये इस तरह आपको करना है। तो कुछ इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो ये मेरा दोस्त खा लेगा, तो उसको मैं दे देता हूँ, ठीक है। ये ले ले। तो ये भी ठंडा हो चुका है। तो यहाँ पर आपको ठंडा हो चुका है। तो थोड़ी सी यहाँ पर दिखा देते हैं। यहाँ पर कुछ भी पानी नहीं बचा है। तो ये हमारा आपको
ध्यान रखना होगा, पानी सही देना होगा, नहीं तो ये पुड़ जाएगा, नहीं तो आपका ये भी ये हो जाएगा। तो और हमें पानी देना था, लेकिन हम फर्स्ट टाइम इसलिए समझ नहीं आया, तो आपको और ज़्यादा पानी देना होगा। और 10 मिनट के बाद ही आपको निकलना होगा, नहीं तो नहीं निकलना होगा, ठीक है। 10 मिनट के बाद ही ये करना होगा। तो 10 मिनट आपको कम से कम रखना ही होगा, 10 मिनट के ज़्यादा भी नहीं रखना है, ठीक है। तो कुछ इस तरह का है। तो हमारा जो है हो चुका है, तो इसको साइड रखते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमारा 3 अंडे हम मॉर्निंग में खाएंगे, ब्रेकफास्ट में, इसीलिए इसको रख देते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से, लेकिन ये सावधान रहना, आपका जो भी काम करना होगा जैक निकल के करना होगा, जो भी इसमें काम करना होगा जैक निकल के, आप हमेशा ये याद रखना, नहीं तो आपका कुछ भी हो सकता है, क्योंकि ये ऑल्टरनेटिव करंट पे चलता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो को पसंद आएगा, पसंद तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करो, ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स एंड इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सो आई होप लाइक दिस वीडियो, थैंक यू सो मच एंड गुड बाय।